तुर्की में 6 फरवरी 2023 की सुबह करीब 4:15 बजे 7.8 तीव्रता का भूकंप आया। इसका केंद्र गंजियाटेप इलाके में था। अब तक मौतों का आंकड़ा स्पष्ट नहीं हो सका है, लेकिन सैकड़ों लोगों के मारे जाने की खबर है। दर्जनों इमारतें गिर गई हैं। पेट्रोल की पाइपलाइन फटने से कई जगह पर आग लग गई है। सीरिया में भी भारी तबाही मची है। पिछले 24 वर्षों में आए भूकंपों की वजह से तुर्की में 18,000 से ज्यादा लोगों की मौतें हुई है। 7.8 तीव्रता के भूकंप के बाद जो दूसरा भूकंप आया वह भी 7.5 तीव्रता का था। एक के बाद एक कुल 6 भूकंप आए। सबसे बड़ा भूकंप 40 सेकंड तक टिका। इसी ने सबसे ज्यादा तबाही मचाई। सन 1900 से पहले तुर्की में भूकंपों की वजह से 6 लाख से ज्यादा मौतें हुई थी। सन 1900 से 1999 तक करीब 70,000 मौतें हुई। दोस्तों, देश विदेश की सभी तरह की न्यूज शॉर्ट में देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।